नमस्कार दोस्तों, फिर से स्वागत है आपका एक नई वीडियो के साथ। दोस्तों इस वीडियो में आपको बताने वाली हूँ इन्फिनिक्स हॉट 10 प्ले में या फिर किसी भी मोबाइल में आप यहाँ पे जो टच वाला साउंड है इसको और वाइब्रेशन वाला जो टच करने पे वाइब्रेशन का साउंड और इसका वाइब्रेशन आता है ना, तो इस टाइप की अगर आपके फ़ोन में प्रॉब्लम आ रही है तो इसको फिक्स करने के लिए आप यहाँ पर चले जाएंगे सेटिंग पे जाने के बाद यहाँ पर आपको साउंड एंड वाइब्रेशन का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। आपको इस पर क्लिक कर लेना है और इसके बाद यहाँ पर आप स्क्रॉल करेंगे तो आपको यहाँ पर टच का साउंड और टच का वाइब्रेशन देखने को मिल जाएगा। तो टच का जो वाइब्रेशन है आपका कहाँ कहाँ काम करता है मैं आपको बता देती हूँ। जैसे आप कुछ भी टैप करते हैं उस पर कीबोर्ड पे और यहाँ पे कीपैड वगैरह जहाँ पे आप नंबर डायल करते हैं वहाँ पे भी कहीं भी टच करेंगे तो आपको वाइब्रेशन देखने को मिल जाता है। तो फिलहाल के लिए मैं वाइब्रेशन बंद करूँगी और टच का साउंड भी बंद कर दूँगी। तो यहाँ पे आप नॉर्मली इस टाइप से टच करेंगे तो ना तो आपको कोई वाइब्रेशन देखने को मिलेगी और ना ही आपको कोई भी साउंड देखने को मिलेगा। अगर आपको लगाना है तो दोबारा से उसी ऑप्शन पे जाके उसको ऑन कर देंगे तो वो ब्लू कलर का हो जाएगा, यानी कि लग जाएगा। तो इस टाइप से आप यहाँ पे साउंड एंड वाइब्रेशन हटा सकते हैं टच वाला। तो आई होप गाइस ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा। इसी टाइप की और भी इंटरेस्टिंग वीडियोस देखने के लिए चैनल पर विजिट करते रहिएगा। चलिए मिलते हैं आपको एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।